पिछली वीडियो में हम देख चुके हैं बेकिंग सोडा के बारे में और वॉशिंग सोडा के बारे में भी देख चुके हैं। तो आगे बढ़ते हैं ब्लीचिंग पाउडर के बारे में। तो उसका देखेंगे फार्मूला क्या होता है, उसका प्रिपरेशन देखेंगे, ब्लीचिंग पाउडर को किस तरह प्रिपरेशन किया है उसका प्रॉपर्टी देखेंगे। उसके बाद यूजेज देखेंगे ब्लीचिंग पाउडर का। उसके बाद नेक्स्ट टॉपिक आएगा प्लास्टर ऑफ पेरिस। तो स्टार्ट करते हैं ब्लीचिंग पाउडर। ब्लीचिंग पाउडर इज़ ए कैल्शियम ऑक्सीक्लोराइड। ब्लीचिंग पाउडर इज़ अ कैल्शियम ऑक्सीक्लोराइड। ब्लीचिंग पाउडर को हम कैल्शियम ऑक्सीक्लोराइड भी बोलते हैं। यही कैल्शियम ऑक्सीक्लोराइड यही इसका फार्मूला भी होता है। ठीक है ना, आपसे पूछेगा तो व्हाट इज़ द फार्मूला ऑफ ब्लीचिंग पाउडर, तो आप बोलिएगा कैल्शियम ऑक्सीक्लोराइड इज़ अ फार्मूला ऑफ ब्लीचिंग पाउडर। ठीक है, इट इज़ ऑल्सो कॉल्ड क्लोराइड ऑफ लाइम। इसको क्लोराइड ऑफ लाइम भी कहा जाता है। ठीक है, आगे देखते हैं इसको प्रिपरेशन किस तरह किया जाता है। तो ब्लीचिंग पाउडर इज प्रिपेयर बाय पासिंग क्लोरीन गैस ओवर साल्ट लाइम। ब्लीचिंग पाउडर को प्रिपेयर करते हैं, उससे क्लोरीन गैस को पास कराते हैं ओवर साल्ट लाइम। ठीक है, तो कैल्शियम हाइड्रोक्साइड प्लस क्लोरीन को रिएक्शन कराएंगे तो कैल्शियम ऑक्सीक्लोराइड और वाटर फॉर्म होगा। ठीक है, इस जगह कैल्शियम ऑक्सीक्लोराइड जो फॉर्म हुआ वो ब्लीचिंग पाउडर आया। ठीक है, इसका देखते हैं हम प्रॉपर्टी ऑफ ब्लीचिंग पाउडर। ब्लीचिंग पाउडर इज सॉल्युबल इन कोल्ड वाटर। ब्लीचिंग पाउडर का फर्स्ट प्रॉपर्टी है जो यह पानी में घुल जाता है आसानी से। द स्मॉल इंसोलुबल पोर्शन ऑलवेज लेफ्ट बिहाइंड इन द लाइम प्रेजेंट इन इट। इसमें स्मॉल इंसोलुबल पोर्शन कुछ लेफ्ट बिहाइंड बच जाता है प्रेजेंट इन इट। ठीक है, सेकेंड देखते हैं प्रॉपर्टी। ब्लीचिंग पाउडर इज अ वाइट पाउडर। ब्लीचिंग पाउडर एक प्रकार का वाइट पाउडर होता है विच गिव स्ट्रॉन्ग स्मेल ऑफ क्लोरीन। यह मजबूत स्मेल देता है क्लोरीन की जैसा। ब्लीचिंग पाउडर रिएक्ट विथ डाइल्यूट एसिड टू प्रोड्यूस क्लोरीन। ब्लीचिंग पाउडर रिएक्ट करते हैं डाइल्यूट एसिड के साथ, उस जगह से क्लोरीन प्रोड्यूस होते हैं। जैसे एग्जांपल लेते हैं, रिएक्शन लेते हैं। कैल्शियम ऑक्सीक्लोराइड को जब सल्फ्रिक एसिड के साथ रिएक्शन कराएंगे तो कैल्शियम सल्फेट और क्लोरीन प्लस वाटर फॉर्म हो गई। ठीक है, तो इस जगह हम क्या बोले हैं, डाइल्यूट सल्फ्रिक एसिड को रिएक्ट कराएंगे तो उस जगह से मेरा क्लोरीन फॉर्म होगा। जिस तरह आप अभी जो रिएक्शन बताएं उस जगह देखिएगा तो फॉर्म हुआ। ठीक है, आप लोग लिख कर उसको देख लीजिएगा। द रियल ब्लीचिंग एजेंट प्रेजेंट इन ब्लीचिंग पाउडर इज क्लोरीन। ठीक है, आगे देखते हैं यूजेस ऑफ ब्लीचिंग पाउडर। ब्लीचिंग पाउडर का क्या क्या यूजेस है, आपसे क्वेश्चन पूछता है व्हाट आर द यूजेस ऑफ ब्लीचिंग पाउडर, या आप पूछ सकता है कि राइट द प्रॉपर्टी ऑफ ब्लीचिंग पाउडर, व्हाट इज द फॉर्मूला ऑफ ब्लीचिंग पाउडर। हम जितने बता दिए आप लोग सुन लिए बढ़िया से। ठीक है, आगे देखते हैं यूजेस ऑफ ब्लीचिंग पाउडर। ब्लीचिंग पाउडर इज यूज फॉर ब्लीचिंग कॉटन एंड लिनन इन टेक्सटाइल इंडस्ट्री एंड फॉर ब्लीचिंग wood pulp in paper industry. It is also used in bleaching washcloth in laundry. The bleaching action of bleaching powder is due to chlorine released by it. ब्लीचिंग पाउडर का यूज़ कॉटन मतलब किसी भी कपड़े को धोने के लिए, एंड टेक्सटाइल में ब्लीचिंग वुड पल्प में, पेपर इंडस्ट्री में इसका यूज़ होता है। यू ऑल्सो यूज ब्लीचिंग वॉश क्लॉथ। हम जिस तरह बताएं इसका धोबी घाट में ब्लीचिंग पाउडर का यूज़ होता है, कपड़े को बढ़िया से धोया जाता है। ब्लीचिंग एक्शन ऑफ ब्लीचिंग पाउडर इज ड्यू टू क्लोरीन रिलीज बाय इट। उस जगह से क्लोरीन रिलीज होता है। ठीक है, ये फर्स्ट यूजेस था। सेकेंड यूजेस देखते हैं। ब्लीचिंग पाउडर इज यूज फॉर डिसइंफेक्टिंग ड्रिंक वाटर सप्लाई दैट इज फॉर मेकिंग ड्रिंकिंग वाटर फ्री फ्रॉम जर्म्स। सेकेंड इसका यूजेस है कि ब्लीचिंग पाउडर का यूज़ करते हैं डिसइंफेक्टिंग ड्रिंकिंग वाटर। जब हम पानी पीते हैं, मतलब किसी को पानी साफ़ करने के लिए उसमें ब्लीचिंग पाउडर डाल देते हैं तो वह पानी साफ़ हो जाता है, उसमें जितने भी जर्म होते हैं सब मर जाते हैं। तो ये सेकेंड इसका यूजेस है। थर्ड देखते हैं। ब्लीचिंग पाउडर यूज फॉर मैन्युफैक्चर ऑफ क्लोरोफॉर्म। ब्लीचिंग पाउडर का यूज़ मैन्युफैक्चर बनाने के लिए क्लोरोफॉर्म का यूज़ किया जाता है। तो आपसे पूछ सकता है कि व्हाट इज द फॉर्मूला ऑफ क्लोरोफॉर्म, तब बताइएगा CHCl3 इज अ फॉर्मूला ऑफ क्लोरोफॉर्म। ठीक है, आगे देखते हैं फोर्थ यूजेस। ब्लीचिंग पाउडर यूज इन मेकिंग वूल अनश्रिंकेबल। इसका ब्लीचिंग पाउडर का यूज़ मतलब बनाने के लिए वूल अनश्रिंकेबल के लिए में यूज़ करते हैं। ब्लीचिंग फिफ्थ देखते हैं इसका यूजेस। ब्लीचिंग पाउडर यूज इन द ऑक्सीडाइजिंग एजेंट इन मैनी केमिकल इंडस्ट्री। बहुत सारी केमिकल इंडस्ट्री में आप ब्लीचिंग पाउडर को देखिएगा, वहाँ पर ऑक्सीडाइजिंग एजेंट के रूप में इसका यूज करते हैं। आगे देखते हैं
आगे मेरा है प्लास्टर ऑफ पेरिस। प्लास्टर ऑफ पेरिस इज अ कैल्शियम सल्फेट हेमीहाइड्रेट, ठीक है, कैल्शियम सल्फेट हाफ हाइड्रेट भी बोलते हैं, ठीक है। द फार्मूला ऑफ प्लास्टर ऑफ पेरिस इज अ CaSO4 into 1/2H2O is the formula of plaster of Paris. The name of plaster of Paris came from the fact that it was first all made by heating gypsum, which was mainly found in Paris, ठीक है। इसको आप शॉर्ट में लिख सकते हैं POP, प्लास्टर ऑफ पेरिस। अब इसको देखते हैं प्रिपरेशन किस तरह करते हैं। फर्स्ट ऑफ ऑल प्लास्टर ऑफ पेरिस इज प्रिपेयर फ्रॉम जिप्सम। जिप्सम क्या है? जिप्सम एक प्रकार का कैल्शियम सल्फेट डाइहाइड्रेट है, ठीक है। उसका फॉर्मूला क्या होता है जिप्सम का? तो CaSO4 into 2H2O, that gypsum is calcium sulfate containing 2 molecules of water of crystallization। आप प्लास्टर ऑफ पेरिस को प्रिपेयर करेंगे बाय हीटिंग जिप्सम की मदद से। तो CaSO4 into 2H2O को जब हम टेम्परेचर देंगे, हीट देंगे 100 डिग्री सेल्सियस के 373 केल्विन की मदद से, तो जिप्सम जब हीट होगा तो टेम्परेचर 100 डिग्री सेल्सियस से इसमें लूज होगा 3/4 ऑफ वाटर ऑफ द क्रिस्टलाइजेशन फॉर्म प्लास्टर ऑफ पेरिस। इसमें 3/4 लूज करेगा वाटर क्रिस्टलाइजेशन टू फॉर्म प्लास्टर ऑफ पेरिस। प्लास्टर ऑफ पेरिस का फॉर्म हो जाएगा, जिस तरह हम बताएं CaSO4 into 2H2O। जब इसको हीट करेंगे 100 डिग्री सेल्सियस की मदद से तो CaSO4 into 1/H2O प्लस 1/1H2O वाटर इस जगह से फॉर्म होगा। ये CaSO4 into 1/H2O इज अ प्लास्टर ऑफ पेरिस, ठीक है, इसका फॉर्मूला होता है। इसी तरह आप जिप्सम को आप जब बैलेंस करिएगा 2 CaSO4 into 2H2O हीट 100 डिग्री सेल्सियस, तो 2 CaSO4 into 2H2O प्लस 3H2O। इस जगह से आपको यह पता चलेगा कि प्लास्टर ऑफ पेरिस का फॉर्मूला क्या होता है। तो 2 CaSO4 into 2H2O into H2O। आपसे पूछ सकता है कि व्हाट इज द फॉर्मूला ऑफ प्लास्टर ऑफ पेरिस, तो आप बताइएगा। इसको पूरा बैलेंस करके अब देखिएगा तो पता चल जाएगा। जिप्सम की मदद से आप हीट की मदद से इसको बैलेंस करिएगा तो 2 CaSO4 into H2O इज द फार्मूला ऑफ प्लास्टर ऑफ पेरिस, ठीक है। आगे देखते हैं प्रॉपर्टी ऑफ प्लास्टर ऑफ पेरिस। प्लास्टर ऑफ पेरिस इज अ वाइट पाउडर। यह एक प्रकार का वाइट पाउडर होता है। प्लास्टर ऑफ पेरिस हैव वेरी रिमार्केबल प्रॉपर्टी ऑफ सिटिंग इनटू हार्ड मासेस ऑन वेटिंग विथ वाटर। ये वाटर सख्त मिल जाता है वाइट पाउडर, तो यह हार्ड सरफेस, किसी भी सरफेस पर लगाने पर यह हार्ड हो जाएगा, ठीक है ना। जिस तरह देख सकते हैं किसी को पैर या बोन किसी भी टूट जाता है उस जगह प्लास्टर ऑफ पेरिस का यूज़ किया जाता है, ठीक है ना। तो उस जगह मतलब उस पर पानी और चूना के मिलाकर उसको लेयर कर दिया जाता है, तो देखिएगा वो पूरा हार्ड हो जाता है, ठीक है ना। यही बताया जा रहा है। प्लास्टर ऑफ पेरिस शुड बी स्टोर इन मॉइस्चर प्रूफ कंटेनर। प्लास्टर ऑफ पेरिस शुड बी स्टोर किया जाता है इन मॉइस्चर प्रूफ कंटेनर। क्यों? बिकॉज द परसेंस ऑफ मॉइस्चर कैन काउज स्लो सेटिंग ऑफ प्लास्टर ऑफ पेरिस बाय ब्रिंगिंग अबाउट इट हाइड्रेशन हो लेने गया, ठीक है ना। दिस टाइम विल मेक प्लास्टर ऑफ पेरिस यूजलेस आफ्टर सम टाइम के बाद यूजलेस हो जाएगा। अब देखते हैं यूजेस ऑफ प्लास्टर ऑफ पेरिस। प्लास्टर ऑफ पेरिस इज यूज इन मेकिंग टॉयज, डेकोरेटिव्स मटेरियल्स, चिप्स, ऑर्नामेंट्स, कॉस्मेटिक्स, ब्लैकबोर्ड, चॉक एंड कास्टेज ऑफ स्टैचू में बनाने में इस जगह पर प्लास्टर ऑफ पेरिस का यूज़ किया जाता है। तो आगे देखते हैं। जर्नली आप लोग देख सकते हैं हॉस्पिटल में, ठीक है ना, जिस हॉस्पिटल में क्या कहता है किसी का मतलब बोन अथी ब्रेक कर जाता है तो उस जगह देखिए हॉस्पिटल में जाके तो फ्रैक्चर बोन हो जाता है तो उस जगह पर ना ये प्लास्टर ऑफ पेरिस का यूज किया जाता है, मतलब इसको पूरा लेयर चढ़ाया जाता है, ठीक है। तो हम बोल सकते हैं मतलब इस सेकेंड यूजेस, प्लास्टर ऑफ पेरिस यूज इन हॉस्पिटल फॉर सेटिंग फ्रैक्चर बोन्स इन द राइट पोजीशन टू इंश्योर करेक्ट हीलिंग्स, ठीक है। थर्ड यूज देखते हैं। प्लास्टर ऑफ पेरिस यूज इन द फायर प्रूफिंग मटेरियल। प्लास्टर ऑफ पेरिस का यूज़ करते हैं फायर प्रूफिंग मटेरियल के रूप में। प्लास्टर ऑफ पेरिस यूज इन केमिस्ट्री लेबोरेटरी फॉर सीलिंग एयर गैप्स इन द एपरेटस वेयर एयर टाइट अरेंजमेंट इज रिक्वायर्ड। प्लास्टर ऑफ पेरिस का यूज़ केमिस्ट्री लेबोरेटरी में यूज़ किया जाता है सीलिंग एयर टाइट गैप्स एपरेटस एयर अरेंजमेंट इज रिक्वायर्ड के लिए, ठीक है ना।
आप लाइब्रेरी में देखिएगा, केमिस्ट्री की लाइब्रेरी में उस जगह पर प्लास्टर ऑफ पेरिस का भी यूज़ किया जाता है अरेंजमेंट के रूप में। प्लास्टर ऑफ पेरिस इज यूज फॉर मेकिंग सरफेस स्मूथ बिफोर पेंटिंग देम एंड फॉर मेकिंग ऑर्नामेंटल डिज़ाइन ऑन द सीलिंग ऑफ द हाउस एंड अदर बिल्डिंग में इसका भी यूज़ किया जाता है प्लास्टर ऑफ पेरिस का। आगे भी देखेंगे। आगे टॉपिक आता है वाटर ऑफ क्रिस्टलाइजेशन हाइड्रेटेड सॉल्ट, उसको भी देखेंगे, ठीक है। अभी हम टॉपिक जो नाम लिए हैं हम देखते हैं उसका डेफिनेशन क्या होता है, ठीक है ना। वाटर मॉलिक्यूल्स विच फॉर्म पार्ट ऑफ स्ट्रक्चर ऑफ क्रिस्टल आर कॉल्ड वाटर ऑफ क्रिस्टलाइजेशन। जो वाटर मॉलिक्यूल्स फॉर्म होगा पार्ट ऑफ स्ट्रक्चर ऑफ क्रिस्टल बोले तो सॉल्ट आर कॉल्ड वाटर ऑफ क्रिस्टलाइजेशन। मीन्स द साल्ट विच कंटेन वाटर, जो साल्ट के अंदर वाटर कंटेन होगा ऑफ क्रिस्टलाइजेशन आर कॉल्ड हाइड्रेटेड साल्ट, उसको हाइड्रेटेड साल्ट कहेंगे, ठीक है। The water of crystallization giving the crystal of salt their shape and in some case impart them color। अब एक और टॉपिक आता है एक्शन ऑफ हीट ऑन हाइड्रेटेड साल्ट। When hydrated salt are heated strongly, they lose their water of crystallization. Okay, the salt which have lost their water of crystallization are called anhydrated salt। आपसे पूछ सकता है एनहाइड्रेटेड साल्ट क्या होता है, तब बता देगा द साल्ट विच हैव लॉस्ट देयर वाटर ऑफ क्रिस्टलाइजेशन आर कॉल्ड एनहाइड्रेटेड साल्ट, ठीक है। आप बुक में देखिएगा, पता चल जाएगा इसका फॉर्मूला क्या होता है दिस डेट, ठीक है। हम वीडियो को एंड करते हैं। धन्यवाद, थैंक यू।